चिड़ियाघरों में घूमने के शौकीन लोगों को अब महंगा पड़ेगा शौक। चिड़ियाघरों की फीस में अब होगी बढ़ोतरी। 15 जून से टिकटों के रेट में वृद्धि होगी। बच्चों और विद्यार्थियों की टिकट में 4 गुना तक वृद्धि होगी। वयस्कों की टिकट में भी 30 रुपए बढ़ाए जाएंगे। बच्चों और विद्यार्थियों की टिकट में 20 रुपए की वृद्धि होगी। चिड़ियाघरों में घूमने के शौकीन लोगों को अब महंगा पड़ेगा शौक। चिड़ियाघरों की फीस में अब होगी बढ़ोतरी। 15 जून से टिकटों के रेट में वृद्धि होगी। बच्चों और विद्यार्थियों की टिकट में 4 गुना तक वृद्धि होगी। वयस्कों की टिकट में भी 30 रुपए बढ़ाए जाएंगे। बच्चों और विद्यार्थियों की टिकट में 20 रुपए की वृद्धि होगी। चिड़ियाघरों में घूमने के शौकीन लोगों को अब महंगा पड़ेगा शौक। चिड़ियाघरों की फीस में अब होगी बढ़ोतरी। 15 जून से टिकटों के रेट में वृद्धि होगी। बच्चों और विद्यार्थियों की टिकट में 4 गुना तक वृद्धि होगी। वयस्कों की टिकट में भी 30 रुपए बढ़ाए जाएंगे। बच्चों और विद्यार्थियों की टिकट में 20 रुपए की वृद्धि होगी। चिड़ियाघरों में घूमने के शौकीन लोगों को अब महंगा पड़ेगा शौक। चिड़ियाघरों की फीस में अब होगी बढ़ोतरी। 15 जून से टिकटों के रेट में वृद्धि होगी। बच्चों और विद्यार्थियों की टिकट में 4 गुना तक वृद्धि होगी। वयस्कों की टिकट में भी 30 रुपए बढ़ाए जाएंगे। बच्चों और विद्यार्थियों की टिकट में 20 रुपए की वृद्धि होगी। चिड़ियाघरों में घूमने के शौकीन लोगों को अब महंगा पड़ेगा शौक। चिड़ियाघरों की फीस में अब होगी बढ़ोतरी। 15 जून से टिकटों के रेट में वृद्धि होगी। बच्चों और विद्यार्थियों की टिकट में 4 गुना तक वृद्धि होगी। वयस्कों की टिकट में भी 30 रुपए बढ़ाए जाएंगे। बच्चों और विद्यार्थियों की टिकट में 20 रुपए की वृद्धि होगी। चिड़ियाघरों में घूमने के शौकीन लोगों को अब महंगा पड़ेगा शौक। चिड़ियाघरों की फीस में अब होगी बढ़ोतरी। 15 जून से टिकटों के रेट में वृद्धि होगी। बच्चों और विद्यार्थियों की टिकट में 4 गुना तक वृद्धि होगी। वयस्कों की टिकट में भी 30 रुपए बढ़ाए जाएंगे। बच्चों और विद्यार्थियों की टिकट में 20 रुपए की वृद्धि होगी। चिड़ियाघरों में घूमने के शौकीन लोगों को अब महंगा पड़ेगा शौक। चिड़ियाघरों की फीस में अब होगी बढ़ोतरी। 15 जून से टिकटों के रेट में वृद्धि होगी। बच्चों और विद्यार्थियों की टिकट में 4 गुना तक वृद्धि होगी। वयस्कों की टिकट में भी 30 रुपए बढ़ाए जाएंगे। बच्चों और विद्यार्थियों की टिकट में 20 रुपए की वृद्धि होगी। चिड़ियाघरों में घूमने के शौकीन लोगों को अब महंगा पड़ेगा शौक। चिड़ियाघरों की फीस में अब होगी बढ़ोतरी। 15 जून से टिकटों के रेट में वृद्धि होगी। बच्चों और विद्यार्थियों की टिकट में 4 गुना तक वृद्धि होगी। वयस्कों की टिकट में भी 30 रुपए बढ़ाए जाएंगे। बच्चों और विद्यार्थियों की टिकट में 20 रुपए की वृद्धि होगी। चिड़ियाघरों में घूमने के शौकीन लोगों को अब महंगा पड़ेगा शौक। चिड़ियाघरों की फीस में अब होगी बढ़ोतरी। 15 जून से टिकटों के रेट में वृद्धि होगी। बच्चों और विद्यार्थियों की टिकट में 4 गुना तक वृद्धि होगी। वयस्कों की टिकट में भी 30 रुपए बढ़ाए जाएंगे। बच्चों और विद्यार्थियों की टिकट में 20 रुपए की वृद्धि होगी। चिड़ियाघरों में घूमने के शौकीन लोगों को अब महंगा पड़ेगा शौक। चिड़ियाघरों की फीस में अब होगी बढ़ोतरी। 15 जून से टिकटों के रेट में वृद्धि होगी। बच्चों और विद्यार्थियों की टिकट में 4 गुना तक वृद्धि होगी। वयस्कों की टिकट में भी 30 रुपए बढ़ाए जाएंगे। बच्चों और विद्यार्थियों की टिकट में 20 रुपए की वृद्धि होगी।